हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आपका स्वागत है स्टूडेंट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको जो 6283 एम्पलीफायर होता है सिंगल आईसी का, उसकी जो आईसी हो वो कैसे आप चेंज कर सकते हो। अगर आपके पास भी कोई एम्पलीफायर पड़ा है जिसकी आईसी फट चुकी है या फिर ख़राब हो चुकी है, तो आप इसको कैसे चेंज कर सकते हो घर पे, इस वीडियो के अंदर सीखेंगे। वीडियो को लाइक करना अच्छा लगे तो, और शेयर भी करना, सब्सक्राइब भी करना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास एक एम्पलीफायर है जिसका जो आईसी है वो ख़राब हो चुका है। ठीक है, उसका माइनस प्लस दोनों टच हो गया था, जिससे आईसी पे करंट गया और जो आईसी है वो हमारी ख़राब हो चुकी है। तो हम इस आईसी को चेंज करेंगे स्टेप बाय स्टेप। कैसे हम इस बोर्ड से इस आईसी को बाहर निकालेंगे, इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ से आप थोड़ा सा आईसी के ऊपर पेस्ट होता है, आपके पास कोई सा भी पेस्ट हो वो यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो ये मैं पेस्ट यूज़ कर रहा हूँ। अच्छा, सभी जो पिन होती है आईसी की उन पे आपको अप्लाई कर देना है। इस तरह से कोई सी भी पिन छूटनी नहीं चाहिए। जितना अच्छा आप पेस्ट लगाओगे आईसी के अंदर, उतने जो पिन वगैरह है वो आपस में टच नहीं होगी और जो आईसी है वो हमारे आराम से निकल जाएगी। तो यहाँ से मैं डी सोल्डिंग का यूज़ कर रहा हूँ। डी सोल्डिंग, इसके अंदर डी सोल्डिंग वायर हो तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हो। तो ये डी सोल्डिंग सही से पिघल नहीं रहा है इस आईसी के अंदर, तो मैं दूसरा वाला है वो यूज़ करूँगा, नया वाला। वो मैंने पहले से यूज़ कर रही है। तो यहाँ पर हम देखेंगे आईसी के पिन वगैरह अच्छी तरह से मेल्ट नहीं हो रही है डी सोल्डिंग की वजह से, क्योंकि जो लाइट वगैरह है वो थोड़ा सा लो कनेक्शन है अभी। कोई दिक्कत नहीं है, हम आईसी को ऐसे निकाल लेंगे। आईसी को ऊपर नीचे रोटेट करेंगे जिससे आईसी है वो बाहर निकल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरह से आईसी की पिन होती है वो टूट जाती है। इस तरह से आप भी आईसी को निकाल सकते हो। आराम से निकालना है, पिन नहीं उखड़ जाए, वरना हो सकता है पिन भी उखड़ जाए। इससे आराम से आपको आईसी को ऊपर नीचे करना है। तो थोड़ी देर में ये जो आईसी है वो पिन इसकी निकल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो आईसी पूरी तरह से फट चुकी है, जिससे इसका पूरा जो एम्पलीफायर का वोल्टेज आईसी पे गया, जिससे आईसी ख़राब हो चुकी है। तो अब बारी आती है जो प्लेट में इसकी आईसी की पिनें हो गए हैं उसको क्लीन करने की। तो यहाँ पर हम डी सोल्डिंग वायर आता है, आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो उसकी इस तरह से आपको साफ़ करना है। जो आईसी के पिन है इसके ऊपर डी सोल्डिंग वायर थोड़ा सा आपको हीट करना है और कई की मदद से पीछे से आपको जोड़ देना है, जिससे वो पिन है वो आगे निकल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ से मैं सभी जो पिन है वो अच्छी तरह से साफ़ कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा समय लग रहा था, इसलिए हमने इसको थोड़ा सा स्पीड बढ़ा दिया है वीडियो का। तो अब आप देख सकते हो प्लेट की सभी पिनें जो आईसी की रह गई थी वो हमने साफ़ कर लिया है। और ये जो आईसी आप देख रहे हो 6283 एकदम न्यू आईसी है। तो ये अब हम इस बोर्ड के अंदर लगाएंगे। जितनी पिनें उसके हिसाब से ही हम सेट करेंगे इसको। आपको ध्यान रखना है जिस तरफ आईसी के नंबर हो वो बाहर रहना चाहिए और आईसी पीछे वाला हिस्सा है वो प्लेट के अंदर रहना चाहिए। ठीक है, इस तरह से आपको आईसी को लगा देना है और सभी पिनें अच्छी तरह से सोल्डरिंग करनी है स्टेप बाय स्टेप। कोई सी भी पिन डी सोल्डरिंग नहीं रहना चाहिए, सभी पिनों को आपको अच्छी तरह से सोल्डरिंग करना है। ध्यान रहे कोई भी आईसी का पिन छूटना नहीं चाहिए और कोई भी पिन जो है आपस में टच नहीं होनी चाहिए। अगर आपस में कोई पिन टच हो गई और आपने इसको करंट दे दिया यानी कि चालू करा, तो जो आईसी वापस जल सकती है। इसलिए आपको ध्यान रखना है जो पिन वगैरह है वो सभी अलग अलग अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने जो है सभी पिनें अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लिया है, आप वीडियो के अंदर देख सकते हो। दोस्तों, आपको कुछ भी समझ में ना आए तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके टाइप कर देना, कमेंट बता देना, हम वहाँ पे आपका रिप्लाई भी कर देंगे। तो जो हमने वायर पहले जो ग्राउंड वाला निकाला था वो वापस हम सोल्डरिंग कर लेंगे। और अब हम इसको चेक करेंगे जो हमारा एम्पलीफायर है वो आईसी डालने के बाद चल रहा है नहीं चल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अच्छी तरह से हमने आईसी को लगा दिया है। अब हम इसको चेक करेंगे करंट में लगा के। इसकी आवाज़ नहीं आ रही थी पहले, वो आवाज़ आ रही है नहीं आ रही थी। अभी से पेट भर के डीजल डाला मैंने। तो प्रॉब्लम है, आज भी ठीक करके देता हूँ। ये लोड कर। हाँ, स्क्रू ड्राइवर दे रहे। जल्दी जल्दी।
जैसे अंग्रेजों के तल। तो दोस्तों इस तरह से आप जो 62 आईसी एम्पलीफायर होता है सिग्नल आईसी का, इस तरह से आप आईसी चेंज कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर भी करना और सब्सक्राइब भी करना। तो मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू गाइस।